बार दोस्तों स्टूडेंट्स लोगों का एक बेसिक कंप्लेन रहता है कि उनको पढ़ाई करने में तकलीफ हो रहा है बैकग्राउंड नॉइज़ के कारण, फिर सराउंडिंग्स में जो नॉइजेस होते हैं उनके कारण उनको पढ़ाई करने में तकलीफ आता है। मैं जब बचपन में था मुझे भी आता था। झूठ बोल रहा है। चाहे वो रिलेटिव्स की वजह से हो, चाहे आपका घर ट्रैफिक के पास क्यों ना है। आज की इस वीडियो में गाइस मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसा हैक लेके आया हूं जिनका इस्तेमाल करके आप पढ़ाई कर सकते हैं सुनते हुए बिंदास एंड टॉप भी करेंगे। इसके लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना, मैं आपको मेरे फोन के स्पॉटिफाई पे ले लीजिए, सिंपली सर्च कीजिए व्हाइट नॉइज, आपके सामने कुछ ऐसा पूरा का पूरा प्ले लिस्ट आ जाएगा। इसके अंदर बीच का साउंड, बहुत ही काम म्यूजिक, स्पेस का साउंड, प्लैनेटरी साउंड, बहुत सारे अच्छे म्यूजिक यहाँ पे उपलब्ध है। इसका सुनते हुए आप अपने पढ़ाई को बिंदास कर सकते हैं। ऐसे मजेदार वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे जाके अमृत कुमार त्रिपाठी सर्च करके जरूर से सब्सक्राइब कीजिए।